2 दिन से चल रहे बारिश के दौर से गली मोहल्ले हुए जलमग्न, घरों में घुसा बारिश का पानी। सिकंदरा चौराहे के गीजगढ़ रोड पर बन रहे नाले के लिए खोदे गए गड्ढों में भरा पानी। दुकानदारों ने जताई हादसे की आशंका। पानी के भराव से पैदल चलने वाले राहगीरों को करना पड़ रहा है भारी परेशानियों का सामना। पानी के भराव से पैदल चलने वाले राहगीरों को करना पड़ रहा है भारी परेशानियों का सामना। वहीं नेशनल हाईवे 21 पर स्थित डाबर ढाणी में सड़क पर जल भराव से हादसे का खतरा बना हुआ है। रोड डेवलपमेंट कंपनी द्वारा समय रहते की जाती व्यवस्था तो नहीं होती, राहगीरों को परेशानी। भारी भरकम टोल चुकाने के बाद भी लोगों को मौत का सफर तय करना पड़ रहा है। लोकल से लेकर ग्लोबल तक की खबरों के लिए देखते रहिए सच्ची रिपोर्ट।